कभी सोचा है कि प्लेन में बैठने पर एरोप्लेन मोड ऑन करने के लिए क्यों कहा जाता है, और अगर कोई इसे ऑन ना करे तो क्या प्लेन क्रैश हो जाएगा? तो चलो बताता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर तुम ये वीडियो प्लेन के अंदर से नहीं देख रहे हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो घर से देख रहा है, प्लेन के अंदर से नहीं। तो देखो, एरोप्लेन मोड ऑन करने का मेन रीजन सिग्नल इंटरफेरेंस है। जब प्लेन में बैठे सारे पैसेंजर्स के फोन एक साथ नेटवर्क ढूंढते हैं तो वो लगातार रेडियो सिग्नल भेजते हैं, जो प्लेन के कम्युनिकेशन और नेविगेशन सिस्टम में डिस्टरबेंस पैदा कर सकता है, जिससे प्लेन अपना रास्ता भटककर गलत जगह पहुंच सकता है, बट क्रैश नहीं हो सकता। बाकी तुम कभी प्लेन में बैठे हो? यस और नो नीचे कमेंट में बताओ।